औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 16 तारीख 10वां महीना 2025। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास लॉन्ग टेल है, मगर इनकी वीडियो नहीं बनाऊंगा दोस्तों। इनको कोई भी वीडियो किसी को चाहिए तो दोस्तों मेरे पास बनी हुई वीडियो, मगर आज की वीडियो नहीं बनाएंगे दोस्तों, पहले की वीडियो में बने हुए दोस्तों। नर मादा जोड़ा है, जो समझे वही रब्ता करे दोस्तों। तो शुरू करते हैं अल्लाह पाक का नाम लेके, प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। अच्छी अच्छी टेढ़ी बकरी आई है, टेढ़े बकरे आए हैं और हर किस्म का क्वालिटी इंशाल्लाह शौक करेंगे। अख्तर गोट फार्म नंबर स्क्रीन पर चलो, उस पर ही रब्ता करें। जी दोस्तों, एक बड़े पेट की बकरी मेरे पास आई है, तकरीबन आधा किलो जितना दूध है दोस्तों। जिस्म वजूद में हर चीज़ में ओके, बकौल मालिक के भाई लगी हुई है, मगर दोस्तों मेरा फिर भी खाली का सौदा, मगर जिस्म वजूद में हर चीज़ में ओके है। दांतों में 4 है, 6 की तरफ आ गई है। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता करें। जी दोस्तों, देख माशाल्लाह ताज़ा बच्चा दिया कल बकरी ने। दांतों में 4 है, पहला बच्चा दिया। किसी दोस्त को चाहिए रब्ता करें दोस्तों। खूबसूरत बकरी है माशाल्लाह, जिस्म वजूद में माशाल्लाह बच्चे में मेल लगा हुआ है। किसी दोस्त को चाहिए, तकरीबन कल दिया है दोस्तों दोपहर को। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह आज मेरी मुंडी बकरी मेरे पास आई है दोस्तों। जिस्म में मौजूद में हर चीज़ में ओके दोस्तों। मैंने घर वाले से लिए, तकरीबन आधा किलो दूध है, मुंडी बकरी और मालिक के बकौल 2.5 महीने की गबन है, मगर मेरा फिर भी खाली का सौदा है, क्योंकि माशाल्लाह छोड़ ये देखे तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 45,000 में मेरा नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, उस पर ही रब्ता करें दोस्तों। घर की पली हुई बकरी दोस्तों, खूबसूरत बकरी है माशाल्लाह। तो दोस्तों मेरा बिल्कुल खाली का सौदा है, किसी दोस्त को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 45,000। घर वाली बकरी है दोस्तों माशाल्लाह, जिस्म देखें खाली। तो किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 45,000। तो आइए मज़ीद देखते हैं आपको शौक क्या कराता हूँ। जी दोस्तों, तो एक टेडी का कलेक्शन मेरे पास आया है, 2 काली ब्लैक दोस्तों। ये देख रहे हो, ये दोनों फीमेल है दोस्तों, और ये वाला नर है दोस्तों। ये दोनों मादी हैं। किसी दोस्त को चाहिए, ये अलग से दोनों 55,000 रुपये की पड़ेगी दोस्तों। 80,000 में पड़ेंगे तीनों। अलग से जोड़ी को काली लेगा तो 55,000 में, ये अलग से 25,000 में, तीनों को इकट्ठे लेगा तो 80,000 में। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता कर। ये वाली मादी है दोस्तों, ये वाला नर है, ये वाली मादी है। ये देखें दोस्तों, काली दोनों 55,000 में। ये देखें दोस्तों, ये अलग से 25, दो मादियाँ दोनों 55,000 में अलग से। किसी को तीनों इकट्ठे चाहिए 80,000 में। जी दोस्तों, एक पट मेरे पास आई जिसने पहला बच्चा दिया है दोस्तों। ये कल सुबह हुआ है दोस्तों, और माशाल्लाह पहला बच्चा दिया इस पट ने। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जिस्म देखें खाली पट का माशाल्लाह, और चड्डा देखें दोस्तों, पहला बच्चा दिया है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें सिर्फ और सिर्फ 45,000 दोस्तों। उधर ले जाए, दोबारा लें। सिर्फ और सिर्फ 45,000 कान से छोड़ दे, बच्चा छोड़ नीचे। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चल जाने दे, बच्चा उठे।
ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। चड्डा बड्डा हर चीज़ में ओके दोस्तों। दांतों में 4 अभी हो रही है, पहला बच्चा दिया है, बहुत खूबसूरत पट है दोस्तों, और रेट बिल्कुल मुनासिब है, रेट फाइनल रेट में कोई कमी पेशी नहीं है दोस्तों। ये देखें, तो आइए मज़ीद देखते हैं आपको शौक क्या कराता हूँ। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह माशाल्लाह आज मेरे पास 2 बकरियां आई है, 2 दांत पट्टे हैं दोस्तों, पहला बच्चा दे रही है दोस्तों। ये चड्डा देखें, ये अभी चड्डे उतार रही है दोस्तों। ये वाला तकरीबन दोस्तों महीना निकालेगी दोस्तों, ये 1.5 महीना निकालेगी। दोनों पहला बच्चा दे रही है दोस्तों। कान खूबसूरत और कमांडो बकरे से लगी हुई है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 80,000 दोस्तों। आज ऐसी ऑफर है कि दिल खुश हो जाएगा। बहुत दिनों के बाद मेरे चैनल पे वीडियो नहीं आ रही थी, तो मैंने कहा दोस्तों के लिए आज असली और नस्ली शौक कर रहा हूँ दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 80,000 में ये वाली तकरीबन 1.25 महीना निकालेगी, ये महीना निकालेगी। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता जाने दे। सिगरेट खोल जा। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ दोस्तों 80,000 में किसी दोस्त के लिए चाहिए, रब्ता करें। जी दोस्तों, आज टेडी कलेक्शन मेरे पास एक से एक आया है दोस्तों। ये तो मैं अभी बकरियां दिखा रहा हूँ, मेरे पास इनका ब्रीडर भी दोस्तों है। किसी दोस्त को चाहिए, उसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। ये तकरीबन 1 महीना 1.25 महीना ने एक ही बच्चे देने में, और ये ताज़ी लगी है, दोनों गुलाबियों में दोस्तों, खड़े कानों में। ये देखें दोस्तों, दोनों 70,000 में आपको मिलेगी। दोनों बकरियां 70,000 में। अलग से कोई लेगा ये वाली 40 में, परली वाली 35,000 में। जोड़ी कोई इकट्ठे लेगा तो 70,000 में मिलेगी। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। दोनों 4 दांतों में हो चुकी है दोस्तों, और माशाल्लाह दोस्तों दोनों गुलाबी में। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें, जाने दें। ये देखें दोस्तों। जी दोस्तों, तो इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो दोस्तों आज माशाल्लाह मेरे पास एक भीड़र और एक बकरी आई है दोस्तों। इससे पहले मैंने जो बकरियां दिखाई है दोस्तों, कोई इकट्ठे लेगा तो दोस्तों VIP पेयर मेरे पास है माशाल्लाह। ये नर बकरा माशाल्लाह दांतों में 6 पे हो गया है, मगर दोस्तों कमी अल्लाह ताला ने किसी चीज़ की नहीं दी है, और बकरी इस बकरे से लगी हुई है दोस्तों। तो दोस्तों बकरा कोई लेगा तो दोस्तों एक ही रेट होगा, फाइनल कमी पेशी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ लाख रुपए में। बकरी कोई लेगा दोस्तों 35,000 में। ऐसा रेट कहीं भी नहीं मिलेगा दोस्तों। ये अख्तर गोड फार्म में जो ऐसे रेट दे रहे हैं बकरे का, दर देखें, ये छोड़ दें, ये देखें, करीब से दिखाता हूँ दोस्तों। झालर खूबसूरती माशाल्लाह, कान हर पॉइंटों में पूरा है दोस्तों। बकरी भी वाइट आंखों में और बड़े पेट की बकरी दोस्तों इसी बकरे से लगी हुई है। बकरी 35,000 रुपये की है, बकरा जो है 1 लाख रुपये में दोस्तों। इससे पहले जो मैंने पट्ठे लगाई है, बकरियां लगाई है दोस्तों, एक ही रेवड़ा, ये एक ही पेयर बना कर इंशाल्लाह कोई नया शौकीन नया फार्म बनाना चाहता है वो रब्ता करे दोस्तों, बाकी जाने दे। ये देखें दोस्तों, तो किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए रब्ता करें दोस्तों। जी दोस्तों, तो माशाल्लाह एक मेरे पास बकरा आया है, असल नागरा दोस्तों, नकोड़ वाला। दुम की लंबा देखें माशाल्लाह, और माशाल्लाह चेहरे में नकोड़ देखें, खाली इसका VIP 1 नंबर क्वालिटी में दोस्तों। अगर 2 बच्चे भी इसके निकल गए ना तो यकीन करो दोस्तों आपके पैसे वसूल है। दांतों में 6 पे हो गया, मगर दोस्तों बकरा है दोस्तों। सिर्फ आपकी खुराक अच्छी होनी चाहिए, खिदमत अच्छी होनी चाहिए। एक तरफ से कान भी कटा हुआ है दोस्तों, मगर मालिक ने बचपन में पता नहीं किसी लिए काटा है, वाला हाल में कोई जख्म हो गया हो या कोई ऐसे नज़र की वजह से काटा हो दोस्तों, कोई पता नहीं है, समझे। तो दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 70,000, ऐसा मौका कहीं नहीं मिलेगा दोस्तों। 70,000 गोश्त के भाव से भी कम, गोश्त के भाव से भी कम। किसी दोस्त को चाहिए, सिर्फ और सिर्फ 70,000 दोस्तों। खाली चीज़ का कदर करें दोस्तों। सिर्फ कमज़ोरी है, मेहनत मांग रहा है दोस्तों, मगर चीज़ 1 नंबर। बकरियाँ अभी भी लगा रहे दोस्तों। जी दोस्तों, तो एक माँ बेटी मेरे पास आई है दोस्तों। ये पट इसकी जो ही पहली बच्ची है दोस्तों, पहला बच्चा दिया दोस्तों। तकरीबन आधा किलो से ज़्यादा दूध है पट बकरी में माशाल्लाह। खुला छोड़े दोनों को उस तरफ, हाँ, दोनों के 45,000 दोस्तों। अगर अलग से कोई पट लेगा तो दोस्तों 20,000 रुपये की पड़ेगी। बकरी अलग से कोई लेगा 35,000 रुपये, मगर दोनों के लिए 45,000। यकीन करो ऑफर VIP है। किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 45,000 में बकरी दोबारा क्रॉस हो गई है। 45,000 में अलग से कोई लेगा बकरी 35,000 में, 3 पाव दूध इसमें, और पट अलग से कोई लेगा तो 20,000 में। होलसेल रेट है कि दोनों का कट्ठे 45,000। तो आइए मज़ीद देखते हैं। जी दोस्तों, तो एक बच्चा मेरे पास आया है दोस्तों माशाल्लाह, नासी कलर में चंबो बच्चा है दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए, तकरीबन 3 महीने का बच्चा है। सिर्फ और सिर्फ 25,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। खूबसूरत बच्चा है दोस्तों, टेडी बच्चा है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 25,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें। जी दोस्तों, गुलाबी पट माशाल्लाह, वोंट वाली गुलाबी वोंट वाली पट मेरे पास आई। तकरीबन दोस्तों 7 महीने की पट है। किसी दोस्त को चाहिए, लगने की उम्र किसी के पास अच्छा टेढ़ा है तो दोस्तों लगाएं।
सिर्फ और सिर्फ 25,000 दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। वीडियो का भी एंड हो गया। दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे। अल्लाह पाक आप लोगों का साया बच्चों पर रखे और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आप लोगों पर रखे। सदा खुश रहें, आबाद रहें।